Hi everyone, my name is Swati Maria. I am a nature and animal communicator. आज मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि एग्जैक्टली एनिमल और नेचर कम्युनिकेटर होता कौन है, इसमें क्या प्रोसेस होता है। बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि कैसे हम कम्युनिकेट कर सकते हैं एनिमल्स या नेचर के साथ। सी एनिमल्स आर लिविंग बीइंग्स एंड सो इज़ नेचर, राइट। तो उनसे बात करना इज़ समथिंग लाइक ह्यूमन से बात करना। इट्स नॉट समथिंग वेरी बिग एंड इट्स नॉट अ सुपर पावर। Trust me, anybody can do that. So basically there's something called telepathic animal and nature communication, जहाँ पे हम mind to mind या heart to heart connect करते हैं with the animal or the nature. So basically होता क्या है कि हम बैठते हैं, हमारा process start होता है, and when we are in the present moment, when we are in the now, not in the future or in the past, उस वक्त हम एनिमल्स या नेचर की फ्रीक्वेंसी से अपनी फ्रीक्वेंसी को मैच करके उनसे कनेक्ट कर सकते हैं और उसी मोमेंट हम उनसे कम्युनिकेट भी कर सकते हैं। और इसी को कहते हैं एनिमल या नेचर कम्युनिकेशन। ये टेलीपैथिकली भी हो जाता है एंड फेस टू फेस भी हो सकता है, जहाँ पे मैं एनिमल के साथ बैठी हूँ या मैं नेचर के साथ बैठ के उनसे बात कर रही हूँ। So yes, that is the meaning of animal and nature communication in a very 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 simple language. So hope you like the video. Thank you so much.